हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू हाइट्स एजुकेशन कोरबा। होप सो सबकी पढ़ाई बहुत जबरदस्त तरीके से चल रही होगी और मेरे पुराने वीडियोस के साथ आप घर में बैठ के अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। क्लास 10 सीबीएसई मैथ्स पे ऑलरेडी मैंने कई वीडियोस कवर किए हैं। उसमें पॉलिनोमियल एक टॉपिक कंप्लीटली कवर मेरे तरफ से किया जा चुका है एंड एट द सेम टाइम मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्टार्ट किया था एंड प्रोबेबली उस पर मैंने 4 वीडियोस ऑलरेडी रिलीज कर दिए हैं। सो अब उसी सीक्वेंस पे द नेक्स्ट वीडियो आई एम गोइंग टू रिलीज विद द सेम टॉपिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और यहां मैं कवर करने जा रहा हूं नेचर्स ऑफ रूट्स के बारे में। ठीक यार, एक चीज ध्यान देना, इससे पहले मैंने सबसे पहले वीडियो में जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्टार्ट किया था वहां मैंने सिलेबस डिस्कस किया था और उसके सब्सिक्वेंट 3 उसके बाद के वीडियोस में मैंने अलग अलग टेक्निक्स का जिक्र किया था। जहां मैंने बात किया मिडिल टर्म स्प्लिट्स के बारे में, जिसको मैंने बोला फैक्टराइजेशन मेथड, दूसरा मैंने बात किया था कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, और तीसरा मैंने बात किया था श्रीधराचार्य रूल या फिर क्वाड्रेटिक रूल फॉर फाइंडिंग द रूट्स और जीरोस और द सॉल्यूशन फॉर द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं कि आपके रूट्स का नेचर कैसा होगा। तो रूट्स के नेचर्स कितने टाइप से क्लासिफाई किए जा सकते हैं मैं आगे जाके देख रहा हूं, लेकिन ये जानने से पहले मैं फिर से रिकॉल करूंगा श्रीधराचार्य रूल को। और श्रीधराचार्य रूल को जब आप अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे तो उसमें एक ऐसा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन एंड कंपोनेंट देखने को मिल रहा है जिसके कारण आपको एक नया टॉपिक इजाद करना पड़ेगा इनसाइड द क्वाड्रेटिक इक्वेशन, एंड दैट्स नथिंग बट द नेचर ऑफ रूट। आपने पहले भी देखा था श्रीधराचार्य रूल ने एक स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का एक मैथमेटिकल फॉर्मूला दिया था। लेट्स टेक ax square plus bx plus c is equals to 0 is a quadratic equation where the a, b, c are the coefficient of their what decreasing degrees। जैसे a जो है वो कोएफिशिएंट है x स्क्वायर का, b जो है कोएफिशिएंट है वो x का, और सिमिलरली c जो है कोएफिशिएंट वो x पावर ऑफ नॉट का। यहां से आप सीधे सीधे आप इनके रूट्स निकाल सकते हैं यूजिंग द फार्मूला कॉल्ड माइनस बी प्लस माइनस रूट ओवर बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac डिवाइड बाय 2a। मैंने इसको डिराइव करके भी आप लोगों को क्लास में प्रीवियस वीडियोस में दिखाया है, तो एज सच किसी को इस एटलीस्ट फार्मूला में कोई भी डिफिकल्टी नहीं आने जा रही। यार एक चीज ध्यान देना, ये जो अंडर रूट के अंदर एक कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी रखी हुई है ना, माइनस बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac, इसको मैंने मान लिया है कैपिटल डी। और आज के बाद से ध्यान देना, दिस कैपिटल डी इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। व्हाट इट्स कॉल्ड? डिस्क्रिमिनेंट। ये जो कैपिटल डी है ना, इट्स कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। तो यार एक चीज बताएंगे मेरे को, रूट ओवर के अंदर जो बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac है, इसकी इतनी इज्जत क्यों, इसको अलग नाम क्यों दिया गया? नाम देना जरूरी था। देखो नाम देना क्या जरूरी था, क्यों जरूरी था, आज की क्लास में मैं यही डिस्कस करूंगा। लास्ट में इसको फ्रीज करूंगा एंड आई टेक 3 नंबर ऑफ प्रैक्टिस प्रॉब्लम लास्ट में दूंगा मैं आपको होमवर्क डन। तो इसका मतलब नेचर ऑफ रूट आपसे आसानी से बन जाएगा। ध्यान देना, रूट ओवर बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac अंदर को मान लिया है आपने डिस्क्रिमिनेंट डी। आप चाहें तो लिख सकते हैं रूट ओवर बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac। ठीक, डी तो यार क्या है, बी स्क्वायर में से 4ac को घटाने के बाद जो न्यूमेरिक वैल्यू आएगी दैट इज नथिंग बट द डी इज ऑल अबाउट। तो डी जो है वो कल के दिन पॉजिटिव भी हो सकती है। पॉजिटिव कब होगा? जब बी स्क्वायर बड़ा निकला 4ac से। सिमिलरली डी जो है वो 0 भी हो सकता था, कब? जब बी स्क्वायर बराबर निकला 4ac के। एंड सिमिलरली डी जो है वो निगेटिव भी हो सकता था जब बी स्क्वायर छोटा निकला 4ac से। अब मजेदार चीज ये है कि अगर बी स्क्वायर 4ac से बड़ा निकला, दैट मींस डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो ये क्या है, रूट ओवर ऑफ अ पॉजिटिव वैल्यू। जैसे कल के दिन हो सकता था बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac 4 है, प्लस 4 है, तो रूट ओवर प्लस 4 क्या होगा? 2 होगा। सिमिलरली कल के दिन एग्जांपल हो सकता था बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac 16 है, तो रूट ओवर 16 कितना होगा? प्लस 4 होगा। तो उस केस में आपको जो रूट्स निकलना है, माइनस बी में से एक बार 4 को आप जोड़ेंगे बिकॉज ऑफ दिस प्लस, और 4 को एक बार घटाएंगे बिकॉज ऑफ दिस माइनस। तो 4 को जब जोड़ेंगे तो एक अलग वैल्यू आएगी। डेफिनेटली यार सीधी सी बात है, एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में अगर आप एक नंबर जोड़ेंगे और दूसरी बार वो नंबर घटाएंगे तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो 2 अलग अलग वैल्यूज होगी, और क्या होगी? रियल वैल्यूज होगी। क्यों रियल वैल्यूज होगी? बी कोएफिशिएंट है, जो रियल कोएफिशिएंट है, मैंने पहले भी देखा। ए क्या है? एक नंबर है जो फिर से एक रियल कोएफिशिएंट है, और ऊपर से रूट ओवर आपने एक पॉजिटिव वैल्यू के लिए तो एक फिर से पॉजिटिव वैल्यू लीड करेगा जो एक रियल नंबर होगा। तो यार इस रियल नंबर में से इस रियल नंबर को जोड़ोगे और घटाओगे तो 2 अलग अलग डिस्टिंक्ट रियल वैल्यूज देखने को मिलेंगी जो इनके रूट्स होंगी।
ठीक। लेकिन अगर मैं एक वर्स्ट कंडीशन लेता हूं, अगर बी स्क्वायर और 4ac की वैल्यूज अगर मैच कर गई, जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं मैं, 4ac की वैल्यू 16 आ गई और बी स्क्वायर की वैल्यू भी 16 आ गई, तो दोनों के दोनों एक दूसरे को ये क्रॉस कैंसिल कर चुके होंगे, स्मैश कर चुके होंगे, ये वैल्यू हो जाएगी 0। तो कल के दिन आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स निकालेंगे तो माइनस बी में 0 को जोड़ना होगा और माइनस बी में 0 को घटाना होगा। उस कंडीशन में 0 को चाहे आप माइनस बी से जोड़ लें या फिर 0 को माइनस बी से आप घटा लें, आपका न्यूमरेटर तो केवल माइनस बी ही रह जाएगा। उस समय रिजल्ट जो आएगा वो चाहे जोड़ो चाहे घटाओ कितना होगा, माइनस बी डिवाइड बाय 2 है। इसका मतलब क्या हुआ, ये तो खत्म हो चुका है, ये एक रियल कोएफिशिएंट है, ये एक रियल कोएफिशिएंट है, तो x1 और x2 की वैल्यू आप जोड़ो तब भी माइनस बी डिवाइडेड बाय 2 आएगी, घटाओ तब भी माइनस बी डिवाइडेड बाय 2 आएगी। इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके रूट्स जो होंगे वो सेम होंगे या रिपीटेड होंगे, साथ में रियल तो होंगे। क्यों? क्योंकि कोएफिशिएंट्स जो हैं वो मैंने पहले भी बोला था, दे आर दी रियल कोएफिशिएंट्स। ठीक। लास्ट नेवर द लीस्ट, अगर बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac निगेटिव हो गया तो आपने कभी भी ये नहीं देखा है माइनस ऑफ 2 का रूट ओवर, नहीं। वैसे आगे की कक्षाओं में पढ़ने जाएंगे आप क्या कर सकते हैं, इसको √2 लिख सकते हैं, इनटू ऑफ रूट ऑफ -1 लिख सकते हैं। रूट ऑफ -1 इज कॉल्ड अ इमेजिनरी नंबर आयोटा, which will be equals to of √2 into i। आयोटा क्या है? एक इमेजिनरी नंबर है। किस टाइप का इमेजिनरी नंबर है? मैं मान के चलता हूं एक ऐसा इमेजिनरी नंबर है जिसका स्क्वायर जिस दिन करने का मौका मिलेगा रिजल्ट आएगा -1। ठीक, देख भी सकते हो i आपने किसकी जगह में लिया है, रूट ओवर -1 की जगह में लिया है, तो i का स्क्वायर करोगे तो रूट ओवर -1 का भी स्क्वायर होगा, रूट ओवर -1 का स्क्वायर होगा तो रिजल्ट कितना आएगा, -1 आएगा। लेकिन ये मेरा बेसिक असम्पशन है कि जिस दिन i का स्क्वायर होगा उस दिन वैल्यू जो होगी -1 आएगी। बट कीप इन माइंड, अगर बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac अगर निगेटिव हो गया तो ये जो रिजल्ट आएगा ना रूट ओवर के कारण, ये एक इमेजिनरी नंबर लीड करेगा। और इमेजिनरी नंबर अगर यहां प्रोसेस करता है तो आपके रूट्स में डेफिनेटली इमेजिनरी नंबर का एग्जिस्टेंस दिखेगा। तो ओवरऑल अगर मैं कंक्लूडरी रिमार्क्स यहां से अगर कंक्लूड करने की कोशिश करूं तो कंक्लूजन हो क्या सकता है, ध्यान देना, कंक्लूजन हो क्या सकता है। सबसे पहले मैं कनेक्ट करूं पॉजिटिव का मतलब बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac अगर बड़ा है, यार सीधे सीधे बात है, आप प्लस किसके बारे में बोल रहे हैं, डिस्क्रिमिनेंट के बारे में बोल रहे हैं, तो आप क्यों ना नीचे आ जाएं। देखिए मैंने इसी को लिस्ट आउट करने की कोशिश किया है, मैंने फिर से क्वाड्रेटिक इक्वेशन को रिकॉल किया है, ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इक्वल्स टू 0। कल के दिन आपसे प्रॉब्लम में पूछ लिया जाएगा फाइंड द नेचर ऑफ रूट्स। आप सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करेंगे। डिस्क्रिमिनेंट होगा क्या, श्रीधराचार्य रूल का एक कॉम्प्लेक्स टर्मिनोलॉजी रूट ओवर के अंदर फंसा हुआ है, उसको मैं बोलने जा रहा हूं डिस्क्रिमिनेंट। तो d इज इक्वल्स टू होगा बी स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac। अगर b स्क्वायर बड़ा हो गया 4ac से तो कहीं ना कहीं d क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो मैं अभी इतना कचरे तरीके से समझाने की कोशिश नहीं कर रहा, मैं सीधे सीधे फोकस कर रहा हूं d पे। लेकिन वर्चुअली d जो फोकस करेगा वो b स्क्वायर और 4ac पे करेगा। अब करेंगे क्या, आपको जैसे ही क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के कोएफिशिएंट्स नोन होंगे a b c, आप आसानी से निकाल लेंगे d की वैल्यू। अगर d पॉजिटिव निकला तो ये आपने पहले भी देखा है, d पॉजिटिव निकला, इसका मतलब ये एक रियल वैल्यू होगी जो एक बार घटेगी और एक बार जुड़ेगी। इसका सीधा सा मतलब यह है कि आपके पास दो अलग अलग रूट्स आएंगे जो रियल होंगे। तो यहां देखा गया है इफ d इज ग्रेटर देन 0 रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट्स यू विल बी गेटिंग एज अ रिजल्ट। थोड़ा सा ध्यान देना, इफ d इज ग्रेटर देन 0 रूट्स विल बी डिस्टिंक्ट, अलग अलग और रियल। नेक्स्ट, इफ d इज इक्वल्स टू 0, इफ d इज इक्वल्स टू 0 आपके रूट्स जो होंगे वो रियल होंगे और रिपीटिंग होंगे। क्यों? अगर d 0 हो गया तो आपके दोनों के दोनों रूट्स जो हैं -b डिवाइड बाय 2a होंगे। सिमिलरली इफ d इज लेसर देन 0, आपने पहले भी देखा है इफ d इज लेसर देन 0 नॉन रियल रूट इट्स आल्सो कॉल्ड द इमेजिनरी रूट्स। इससे ज्यादा आपको डिस्कस करने की नीड 10th में नहीं है, अदरवाइज 11th और 12th में जब जाओगे तो आपको कॉम्प्लेक्स नंबर से डील करने का मौका मिलेगा। और जो बच्चा मैथमेटिक्स लेके अपनी हायर स्टडीज करना चाहता है सो डेफिनेटली दे हैव टू डील विद दिस सिचुएशन आल्सो। तो 10th में आप केवल ध्यान रखेंगे रियल रूट कब मिलेंगे। अगर ये कोई पूछता है रियल रूट कब होगा, तो रियल रूट इस दो केस में होगा। कब? जब d बड़ा हो या बराबर हो 0 के। कोई ये पूछे रियल रूट और साथ में डिस्टिंक्ट कब होगा, तो जब d ग्रेटर देन 0 हो। रियल रूट साथ में रिपीटिंग कब होगा, जब d इज इक्वल्स टू 0 हो। नॉन रियल रूट कब होगा या इमेजिनरी रूट कब होगा, जब d लेस देन 0 हो। तो मैं ये बोलूंगा जिसको अगर श्रीधराचार्य रूल का अगर थोड़ा भी फंडामेंटल क्लियर है तो उसमें से एक टर्म को बाहर एक्सट्रैक्ट करके मैंने आई हैव टेकन द वैल्यू एज अ d, एंड वंस यू हैव टेकन दैट वैल्यू एज d, डेफिनेटली easily you will be able to frame this concept, which is very easy to understand. Is that part clear? So now in the same sequence we are going to take few of the problems. So let me take the first problem now. Now we are going to take the first problem. Let's take the problem is x square
प्लस ऑफ 3x प्लस ऑफ 2. I need to get the nature of this root. The question has been clearly asked, find the nature of रूट्स. यार देख के समझ में आ रहा है ये स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और ऊपर से इनके पॉलिनोमियल डिक्रीजिंग डिग्री के फॉर्म में फ्रेम्ड है. सो आपको कुछ रीअरेंज करने की भी जरूरत नहीं, आप सीधे सीधे प्रॉब्लम में पहुंच सकते हैं, सॉल्यूशन में पहुंच सकते हैं. करना क्या है, आपको कंपेयर करना है गिवन कंपेयरिंग विथ स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन ax स्क्वेयर प्लस ऑफ bx प्लस ऑफ c इज इक्वल्स टू 0. ये कर लिया आपने. जब इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो यहां से जो रिजल्ट आ रहा है, ax स्क्वेयर की जगह में x स्क्वेयर है, इसका मतलब a की जगह में 1 है, bx की जगह में 3x, इसका मतलब b की वैल्यू 3 है और c की वैल्यू क्या है, 2 है. ठीक, लिखेंगे कैलकुलेटिंग या इवैल्यूएटिंग, कैलकुलेटिंग डिस्क्रिमिनेंट which used to be d square is equals to of b square minus of 4ac. b square का मतलब 3 to the power of 2 minus of 4 into a का मतलब 1 और c की वैल्यू कितनी है, 2. जब ये वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ये होगा 3 to the power of 2 that is 9 minus of 4 into 1 into 2 that is 8 और ये वैल्यू कितनी है, +1. तो अगर मैं डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू देखता हूं तो ये किस कैटेगरी में फॉल कर रहा है, डेफिनेटली d इज ग्रेटर देन 1 बिकॉज d इज ग्रेटर देन 0. हेंस क्या होगा इसका, अगर कोई बोले कि व्हाट्स गोना बी द नेचर ऑफ रूट, तो रूट जो होंगे वो होंगे रियल एंड डिस्टिंक्ट. ये तो अगर कोई आंसर पूछता है दिस प्रॉब्लम के लिए तो रियल होंगे और क्या होंगे, डिस्टिंक्ट होंगे. वैसे इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व भी किया जा सकता है, इसको मैं प्रूफ भी कर सकता हूं. देखो प्रूफ कैसे करेंगे. देखो आप चाहें तो इसको सॉल्व कर लो कि इसके रूट्स क्या होंगे और रूट्स जो निकल जाएंगे वहां से ही जज कर लूंगा कि इनके रूट्स जो हैं वो रियल और डिस्टिंक्ट हैं कि नहीं. आप लगा लो यहां मिडिल टर्म स्प्लिट लगाओगे तो 3x को आप क्या कर सकते हो, बाइफरकेट कर सकते हो, x प्लस ऑफ 2x प्लस ऑफ 2 के फॉर्म में. यहां से x कॉमन निकालो, बचा क्या, x प्लस 1. यहां से 2 कॉमन निकालो, बचा क्या, x प्लस 1 इज इक्वल्स टू कितना, 0. ये मैंने पहले पढ़ा हुआ है तो मुझे नहीं लगता कि अब किसी को कोई दिक्कत होनी चाहिए इस समझदारी को बिल्ड करने के लिए. यहां से x प्लस 1 कॉमन निकला, बचेगा x प्लस 2 इज इक्वल्स टू 0. यहां से x की दो वैल्यूज निकलेगी, -1 और -2. ये दोनों के दोनों रियल नंबर हैं और दोनों के दोनों अलग अलग नंबर है, मतलब कि डिस्टिंक्ट नंबर है. तो जो आपने केवल डिस्क्रिमिनेंट से इवैल्यूएट कर लिया या प्रेडिक्ट कर लिया, आप इन जनरल जब आप उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन भी निकाल रहे हैं, यू आर गेटिंग द सेम सिचुएशन. तो मैं ये बोल रहा हूं कि इस पूरे के पूरे प्रोसेस को फॉलो करने की नीड नहीं है, आपको अलग अलग रूट्स निकालने की नीड नहीं है. बिना रूट्स निकाले भी आप केवल डिस्क्रिमिनेंट से प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि रूट्स रियल बिल्कुल है, डिस्टिंक्ट का मतलब अलग अलग बिल्कुल है. आ रही बात समझ में. इसी सीक्वेंस में मैं लूंगा सेकंड प्रॉब्लम. जानबूझ के प्रॉब्लम में 3 अलग अलग कैटेगरी के फ्रेम किया हूं. इसका मतलब पहला प्रॉब्लम तो मैंने फ्रेम कर लिया है डिस्क्रीट, या क्या है, रूट्स आपके रियल हैं और क्या है, डिस्टिंक्ट है. अब दूसरा प्रॉब्लम दूसरे कैटेगरी में फॉल करेगा. देखते हैं वो प्रॉब्लम क्या है. लेट्स टेक द प्रॉब्लम इज x स्क्वायर प्लस ऑफ 2x प्लस ऑफ 1 इज इक्वल्स टू 0. लेट्स टेक दिस इज व्हाट माय सेकंड प्रॉब्लम इज ऑल अबाउट. सॉल्यूशन. यार मेरे को नहीं लगता कि अब पूरा का पूरा जितना लंबे प्रोसेस से मैंने यहां सॉल्व किया, आपको 10th में तो सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन यहां तो कम से कम एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग बन गई है. तो सीधे मैं फटाफट सॉल्व कर रहा हूं. a की वैल्यू इस प्रॉब्लम में कितनी है, 1. b की वैल्यू इस प्रॉब्लम में कितनी है, 2. c की वैल्यू इस प्रॉब्लम में कितनी है, 1. आप निकालेंगे डिस्क्रिमिनेंट d की वैल्यू विच यूज टू बी इक्वल्स टू ऑफ b स्क्वायर माइनस ऑफ 4ac. जो होगा b बोलने से 2 टू द पावर ऑफ 2 माइनस ऑफ 4, a कितना है, 1 कितना है, c कितना है, 1 है और रिजल्ट कितना है यहां से 0. और अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू 0 आई तो रूट्स जो होंगे वो अभी भी क्या होंगे, रियल होंगे बट रिपीटिंग होंगे. ये आ रही बात समझ में. आप चाहो तो मैं इसको प्रूफ भी कर सकता हूं इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालने के बाद. चलिए, अगर बाय द वे एक्स स्क्वायर प्लस ऑफ 2x प्लस ऑफ 1 इज इक्वल्स टू 0 को आप इसके रूट्स निकालने के लिए सॉल्व करते हैं, तो मैं कंप्लीटिंग दी स्क्वायर मेथड लगा सकता हूं. सबसे सिंपलेस्ट मेथड होगा,
अब करते क्या है, कुछ टर्म का स्क्वायर जोड़ना और घटाना पड़ता है, लेकिन इस प्रॉब्लम में वो करने की नीड ही नहीं है। ये डेफिनेटली ऑलरेडी x प्लस 1 का होल स्क्वायर के फॉर्म में ऑलरेडी सेट है। x प्लस 1 टू द पावर ऑफ 2 आइडेंटिटी लेते हैं, विल इट बी इक्वल्स टू ऑफ x स्क्वायर प्लस ऑफ 2x प्लस 1। और अगर कंपेयर करेंगे किससे, 0 से, तो x की वैल्यूज क्या निकलेगी, 2 ही तो निकलेगी, -1 और -1 ये। और जैसे आपने पहले प्रेडिक्ट किया था कि दोनों के दोनों रूट्स रियल होंगे बट रिपीटिंग होंगे, तो आपने केवल डिस्क्रिमिनेंट से भी इसका इवैल्यूएशन कर लिया। तो मैं बार बार यही बोल रहा हूं, फॉर फाइंडिंग द नेचर ऑफ रूट्स आपको पूरे के पूरे क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सॉल्व करने की नीड नहीं है। आप केवल क्या करें, d की वैल्यू निकालें, d इज ग्रेटर देन 0 इज गोना बी रियल एंड डिस्टिंक्ट, d इज इक्वल्स टू 0 इज गोना बी रियल एंड रिपीटिंग, इफ d इज लेस देन 0 इज गोना बी नॉट अ रियल रूट, और आई कैन से इट्स अ इमेजिनरी रूट। Last never the least, the third problem comes from the third category, and let's take the problem is x square plus of 2x plus of 2 plus of 2. This is what my last problem of the day. इसके बाद मैं आप लोगों को लास्ट में डिस्प्ले करूंगा कुछ प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स। सी लेट्स टेक, यहां अगर a देखें कितना है 1, b देखें होगा 2, c देखें होगा 2। So discriminant which used to be equals to of b square minus of 4ac. What is the b over there? Is the 2 to the power of 2 minus of 4 into 1 into 2. Is that part clear? Once we take simplification of this expression, 2 to the power of 2 which is 4 minus of 8, and the result is simply equals to minus 4. And once you see this outcome, you will get to know the discriminant is less than 0, and hence if you conclude what will be the nature of root, it will be not रियल रूट, नॉट अ रियल रूट, और इसको बोल सकता हूं मैं इमेजिनरी रूट। देखेंगे अगर इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करना चाहेंगे, तीनों में से कोई सा भी मेथड लगा लो। सबसे पहला है मिडिल टर्म स्प्लिट, दूसरा है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। आप इस प्रॉब्लम को रियल कोएफिशिएंट के फॉर्म से सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे, तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करो आप लोग, या तो मिडिल टर्म स्प्लिट से या रियल कोएफिशिएंट से। आप कर ही नहीं पाएंगे, रीजन क्योंकि जो कोएफिशिएंट्स के फॉर्म में आपको स्प्लिट करना पड़ेगा इस प्रॉब्लम में, वो कोएफिशिएंट अब इमेजिनरी होने पड़ेंगे। मैंने पहले भी बोला इसके रूट्स इमेजिनरी आ रहे हैं चूंकि, बट एनीवेज आप ट्राई करके देखना, x स्क्वायर प्लस 2x प्लस 2, यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व आइदर फ्रॉम द फर्स्ट मेथड और द सेकंड मेथड। ठीक है, थर्ड मेथड से मैं इसको सॉल्व करूंगा, उस केस में रूट ओवर के अंदर माइनस आएगा और आंसर जो आएगा वो इमेजिनरी फॉर्म में आएगा। ठीक, तो चलिए इसके बाद मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के डिस्प्ले करने जा रहा हूं, आप उसको बैठ के आसानी से सॉल्व करिए, एंड मिलते हैं अगले वीडियो में। चलिए फिर, थैंक यू वेरी मच।